दोस्तों इस भाई का टैलेंट तो देखो, यहाँ कैमरे के सामने इस बैंगन को रखता है और खुद थोड़ा दूर जाता है, हाथ में कुछ लेता है और ऐसे ऐसे करने लगता है और लास्ट में ऐसे लगता है जैसे ये भाई इस बैंगन को खोद रहा है। मतलब कमाल यार। और अब इस भाई को देखो, यहाँ कैमरे के सामने एक माचिस को रखता है और माचिस की तीली को रखता है और खुद दूर जाता है और ऐसे ऐसे करने लगता है। इसका रिजल्ट देखने से पहले अगर आप सच में अपने माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और कमेंट में आई लव यू मॉम जरूर लिख लेना। और लास्ट में ऐसे लगता है जैसे भाई इस माचिस के ऊपर है, इसे जला रहा है। मतलब ये तो गजब हुआ यार।